ये एक मामूल की दोपहर थी जूडी और उसकी दोस्त लेस दोपहर के खाने के लिए बाहर गए दोनों एलिमेंट्री स्कूल में मिले और तब से दोस्त हैं अमेरिकन शहरी है जबकि जूडी चार साल की उम्र में अपने वाले के साथ अमेरिका आई थी उसके पास कागजात नहीं हैं लेज को महसूस हुआ कि दो आदमी उसका पीछा कर रहे हैं लेकिन उसने उनके बारे में कुछ गुमान नहीं किया इन आदमियों ने जूडी को ऐसे पुकारा जैसे वो पुराने दोस्त हों जब वो पीछे मुड़ी वो आदमी फौरन उस तक पहुंचे आइस वालों ने जूडी की शनाख्त कर ली आइस का मतलब है इमिग्रेशन एंड कस्टम इन्फोर्समेंट ऐसे वाकियात आए दिन होते रहते हैं और अब पहले से भी ज्यादा हो रहे हैं आइस गलियों में काम पर गाड़ी में के अदालत में भी लोगों तक पहुंच जाती है वो अक्सर यूनिफॉर्म में नहीं होते ये बहुत खौफनाक बात है लेकिन याद रहे हमारे पास हकूक हैं। अगर कोई अहलकार आपको रोके और आप इन्हें नहीं जानते तो आप उनसे उनका शनाख्ती कार्ड देखने का कह सकते हैं और फिर पूछ सकते हैं कि क्या मैं जा सकता हूं और अगर वो कहें हाँ तो आप वहां से चले जाएं और उनके किसी सवाल का जवाब नहीं दें जी के मामले में नुमाइंदों ने उससे कहा कि उसे जाने की इजाज़त नहीं है अगर कभी ऐसा हो तो एहतजाज करने या भागने की कोशिश ना करें उनसे कोई बात ना करें सिवाय यह के मैं अपना खामोश रहने का हक इस्तेमाल करूंगी और मैं वकील से बात करना चाहती हूँ याद रहे कि आप वकील से बात करने का कह सकते हैं चाहे आपके पास वकील हो या ना हो अगर नुमाइंदे आपकी या आपके पर्स की तलाशी लें तो आप कह सकती हैं मैं इस तलाशी से मुतफिक नहीं हूं। मौके पर मौजूद ई शवाहिद को यह हक हासिल है कि वो इस वाकई की वीडियो बना सकते हैं बशर्त यह कि वो गिरफ़्तारी में मदाखलत ना करें और ये वाजह करें कि वीडियो बन रही है जूडी खुशकस्मत थी बेशक आप सब सही कर रहे हैं फिर भी आइस आपको गिरफ़्तार कर सकती है इस सिलसिले की एक और वीडियो गिरफ़्तारी की सूरत में आपको आपके हकूक समझने में मदद करेगी इस वाक़े के बाद जूडी और लेस ने सारे वाक़े को अपनी याददाश्त के मुताबिक तफसील में लिख लिया इस बात की तसल्ली कर लें कि आप और आपके प्यारे आइस से इस किस्म के रबते के लिए तैयार हों और गिरफ्तारी की सूरत में तरकीब मौजूद हो कि क्या करना है और किस से रबता करना है अगर आइस वाले आपको आपके मोहल्ले में रोकते हैं तो याद रहे आपके पास हकूक हैं खामोश रहें वकील से बात करने का पूछिए उनसे कहिए कि आप उनकी इस मुदाखलत से मुतफिक नहीं अगर आपका कोई अजीज गिरफ्तार हो जाए तो आप उनके बारे में मालूम हासिल कर सकते हैं लोकेटर डॉट डॉट जी ओ वी